हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। तो गाइस, जन्माष्टमी है कल और आज की जोरों तोरों से तैयारियां चल रही हैं हमारे शहर में। तो चलिए देखते हैं मार्केट में कैसी तैयारियां हैं जन्माष्टमी की। सबको बहुत पसंद आता है, हमारे कान्हा जी का जन्मदिन होता है और वृंदावन में तो कुछ अलग ही होता है। मेरा हर साल सपना रहता है जन्माष्टमी मनाऊं वृंदावन में जाके, पर नहीं जा पाते। कोई बात नहीं, किसी दिन जाएंगे। चलिए देखते हैं मार्केट की कंडीशन, कैसी तैयारियां हैं जन्माष्टमी के एक दिन पहले की। चलिए गाइस, ये जोरों तोरों से तैयारियां चल रही हैं। मैं आपको दिखाता हूँ हमारे शहर का मार्केट जिसमें जोरों तोरों से तैयारियां चल रही हैं। ये देखिए राधा कृष्ण जी के कपड़े टंग रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, खूब जोरों तोरों से तैयारी है। मोर पंख, ये देखिए, ये देखिए, ये है। खूब जोरों तोरों से तैयारियां चलती हुई। और प्यारे प्यारे से राधा रानी जी है। खूब जोरों तोरों से तैयारियां, खूब भीड़ है राधा रानी के, बांके बिहारी जी के जन्मदिन पर जन्माष्टमी। हेलो गाइस, अब हम आ चुके हैं रात के टाइम में, रात के समय में, और देख सकते हैं कैसे भीड़ लगी हुई है। कल है जन्माष्टमी, उसके लोग आज जोरों तोरों से तैयारियां कर रहे हैं। ये देखिए मंदिर सजा हुआ है हमारे शहर का घंटा घर। जोरों शोरों से तैयारियां चलती हुई। ये देखिए, ये देखिए अंदर सजावट हो रही है। जो सीन मैंने दिन का दिखाया था वही सीन मैं रात को दिखा रहा हूँ। ये देखिए राधा कृष्ण जी की ड्रेस अभी भी बिक रही हैं और इतने प्यारे प्यारे झूले रखे हैं। ये देखिए इतने प्यारे प्यारे कान्हा जी के झूले रखे हुए हैं। इतने प्यारे प्यारे कान्हा जी की ड्रेस है। सो गाइस, आज का ब्लॉग यहीं पे ख़त्म होता है। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। अब जन्माष्टमी स्पेशल ब्लॉग आएगा। मिलते हैं कल के दिन। बाय बाय गाइस, लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय।